दीदी क्या हुआ, कुछ गिरा क्या? दीदी हेलीकॉप्टर चला गया यहाँ से। यहाँ से? ठीक है ठीक है। दीदी मैं घर जाके आती हूँ, मैंने शायद घर का गैस चालू रख दिया मेरा। इसका 15,000 होगा। 15 कम करो कुछ भैया, इतना नहीं है मेरे पास। 13,000 लास्ट होगा, उससे कम है। 12। दीदी लैपटॉप यहाँ पर क्यों रखा है? दीदी गलती से झाड़ू मारते वक्त अगर मेरे से गिर गया तो। भैया ये यहाँ पर ही रखो ना, बज रहा था वो। अरे दीदी बंद है लैपटॉप, वो मैं बोल रहा हूँ ना आपको खराब है। कैसे स्टार्ट हो गया? ये तो बंद था यार, ये साइड में रख दिया था मैंने। कैसे? क्या बात है, पैसा बच गया यार। तुमने कुछ किया क्या?